नुक्ते की बात। बहुत सारे मरीज सर्दियों के अंदर फ़ोन करके कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे बहुत ज़्यादा सांस का मसला है। कोई ऐसी 1, 2, 3 दवाइयाँ बताएं कि मेरा सांस का मसला हल हो जाए। जिन लोगों को सांस का मसला होता है उसकी खासुल खास 3 दवाइयाँ बहुत मशहूर हैं। पहली दवाई होती है इपिकॉक 30। आप सुबह शाम ले सकते हैं 5-5 कतरे। दूसरी दवाई होती है नेट्रम सल्फ 6x। इसकी आप 4-4 गोलियां सुबह शाम ले सकते हैं। और तीसरी दवाई होती है स्पीडोस्पर्मा क्यू। इसके आप 10-10 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। बेहतर तो ये होता है कि आप स्पीडोस्पर्मा के भी 10-10 कतरे सुबह शाम लें। ये 3 दवाइयाँ उस वक़्त इस्तेमाल की जाती हैं जब बहुत ज़्यादा सांस का मसला हो, यानी केस बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ हो। बहुत शुक्रिया।